तो ये गाड़ी होगी ओके। ऑल था इसका, ये वाला फ्रेम जला हुआ, ये तार डाली हुई है। ये देख रहे हो, इसकी क्रेंक की तार शॉर्ट हुई है, इसकी वजह से जला है। बंद करके मार सलफ। ये क्रेंक सेंसर का ग्रिप है, ठीक है। यहाँ से ये इसकी जो वायर है ना, ये आपको वायर नज़र आ रही होगी, ये यहाँ पर इसकी जो वायर है ये वाली, ये जो ऊपर खड़ी है, ये प्लस वाली वायर पे लगी है, तो गाड़ी का जो कंप्यूटर है ना वो जल गया है।